वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। सर, मेरा नाम मोहम्मद उस्मान अली है और मेरा होमवर्क का पहला टेस्ट है होमवर्क का। बेटा एक क्वेश्चन आपसे पूछना है, आप हमें ये बता दें कि कंप्यूटर को किसने इन्वेंट किया? चार्ल्स बेबेज। शाबाश, ठीक है जी, स्टार्ट कर लें। यस जी, फास्ट लिखें पूरी तवज्जो के साथ। हाँ शाबाश, लेकिन बेटा स्कोर आया है 40। 40 से ऊपर होता तो आपके नंबर 20 होते, लेकिन अभी 40 पूरा ही है, तो 25 में से सिर्फ 15 नंबर ही दिए जा रहे हैं आपको। चलें खैर, ठीक है, थैंक यू जी।